ये है दुनिया की सबसे छोटी आरसी मॉन्स्टर ट्रक। ये टेबल के लिए परफेक्ट है। ये है टर्बो रेसिंग की C82 जो उनके पेटेंटेड 1:76 स्केल माइक्रो आरसी प्लेटफॉर्म पे बनी है और इसका वजन सिर्फ 18 ग्राम है। बवाल चीज है वे। इतने छोटे फॉर्म फैक्टर में भी ये एक फुल्ली प्रोपोर्शनल स्टीयरिंग और थ्रॉटल के साथ एक प्रॉपर हॉबी ग्रेड रेडियो कंट्रोलर के साथ आती है, जिससे आप इसकी लाइट्स कंट्रोल कर सकते हैं और बिल्ट इन USB-C से इसे 40 मिनट में चार्ज कर सकते हैं, जिससे इसका क्लेम्ड रन टाइम 30 मिनट तक आता है। ये एक 2 व्हील ड्राइव आरसी कार है और इसके साथ आपको ये रैम्प्स भी मिलते हैं। पर्सनली मुझे ये थोड़ी गिमिकी लगी, मजा नहीं आ रहा है। ये कार आपको USA में $110 और चाइना में 7,000 रुपए की मिल जाएगी। फिलहाल तो bharathobby.com पे ये आउट ऑफ स्टॉक है, लेकिन इसे 9,000 में आप प्री ऑर्डर कर सकते हैं।